जो जिसका बजट 1 लाख का है, तो 1 लाख के बजट में ये बेस्ट पीसी हो सकता है। जी जी दोस्तों, अगर आपका बजट 1 लाख रुपए का है और आप एनिमेशन वीएफएक्स या गेमिंग के लिए अपना पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो यहाँ पर हमारे पास जो है एकदम बेस्ट कॉन्फ़िगरेशन है जो हमारे एक्सपर्ट के द्वारा यहाँ पर सजेस्ट किया गया है। तो ये वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों, मेरा नाम है गौरव भट्ट और आप सबका स्वागत है एनिमेफेक्स यूट्यूब चैनल पे। तो राजू भाई, आज जो आप ये पूरा पीसी बिल्ड करने वाले हैं, थोड़ा इसके बारे में इंफॉर्मेशन दीजिए कि क्या आप जो है कॉन्फ़िगरेशन सजेस्ट कर रहे हो 1 लाख रुपए में। जी, 1 लाख रुपए में गौरव भाई ये है Ryzen 7 AMD का 3700X है। उसके साथ ही ये हमारा गीगाबाइट X570 गेमिंग X वाला मदरबोर्ड है, जो परफॉर्मेंस लेवल का मदरबोर्ड है, ठीक है। और इसके साथ ही जो ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, ये ग्राफिक कार्ड है GTX 1650 सुपर, जो DDR6 वाला आता है। और ये पीसी में हम डालने वाले हैं XPG की 512 GB की M.2 NVMe, और इसमें हम 2 रैम लगा रहे हैं 16 GB वाली, तो 32 GB रैम लगाएंगे। टोटल 32 GB। इसमें हम स्टोरेज के लिए 2 हार्ड डिस्क लगाने वाले हैं, जो हम रेड करने वाले हैं। रेड मतलब जी, कि जो डेटा ट्रांसफर स्पीड रहती है 133 Mbps रहती है, और ये 2 TB की हार्ड ड्राइव है, दूसरी 2 TB की हार्ड ड्राइव है। जो रेड कॉन्फ़िगरेशन होता है उसमें 2 TB वाली हार्ड डिस्क को हम रेड 0 करते हैं तो हम सिर्फ 4 GB की स्पेस मिलती है, और उसकी जो डेटा ट्रांसफ़र स्पीड और जो रीडिंग राइटिंग की स्पीड है वो 2 गुनी हो जाती है, ठीक है। मतलब कि जो परफॉर्मेंस बढ़ाना है हमें, मतलब कि हमारा जो 4 TB है वो स्पेस तो वैसा का वैसा रहे और उसका जो स्पीड है वो बढ़ जाए, स्पीड बढ़ जाएगा, मतलब ये डबल हो जाएगा। मतलब 2 TB का 2 डाल रहे हार्ड ड्राइव, काम एक हार्ड ड्राइव 4 TB का मिलेगा, मतलब एक हार्ड ड्राइव की तरह काम करेगा पूरा। तो अगर कुछ हार्ड ड्राइव में प्रॉब्लम हुआ, कोई एक हार्ड ड्राइव क्रैश हो गई या फिर कुछ टेक्निकली प्रॉब्लम हो गया हार्डवेयर में, तो उसके लिए फिर कैसे जो रेड करते हैं, तो रेड में 2 टाइप के रहे, रेड 0, रेड 1। रेड 0 है वो जो डेटा स्ट्रिपिंग का काम होता है, उसमें स्पीड मिलती है लेकिन डेटा की कोई सिक्योरिटी नहीं मिलती है। रेड 1 है तो उसमें डेटा की सिक्योरिटी मिलती है लेकिन वो मिररिंग होती है, उसमें स्पीड नहीं मिलती है। जी, मतलब जिन लोगों का डेटा एकदम सिक्योर रहना जरूरी है, हाँ, उसको रेड नहीं करना चाहिए, उसको रेड नहीं करना चाहिए। अगर करना भी है तो उसका मिररिंग वाला कर सकते हैं, उसका बैकअप रखना चाहिए। ओके, ये बढ़िया है। ये जो है पीसी बिल्ड करने वाले राजू भाई, और ये जो है काफ़ी सालों से पीसी बिल्ड कर रहे हैं और इनको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। इसीलिए जो है मैं इनसे पीसी की कोई भी मेरी होती है प्रॉब्लम्स वगैरह या मुझे कोई नया पीसी बिल्ड करना होता है तो इनसे मैं ज़रूर कॉन्फ़िगरेशन जो है उनसे सजेशन लेता हूँ। तो आप भी अगर इंटरेस्टेड है हो अपना पीसी बिल्ड करने के लिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर मिल जाएगा, आप इनसे और सजेशन लेके अपना पीसी बिल्ड कर सकते हो। तो चलिए अभी इसको सबको अनबॉक्स करते हैं और पीसी को बिल्ड करते हैं। Ryzen 7, तो यही प्रोसेसर क्यों सजेस्ट किया आपने? जो Ryzen 7 है 8 कोर वाला है और 16 थ्रेड वाला है, ठीक है। उसकी बेस फ्रीक्वेंसी 3.6 गीगाहर्ट्ज़ है और टर्बो फ्रीक्वेंसी 4.4 गीगाहर्ट्ज़ तक जा सकती है, और इसकी कैश मेमोरी है 32 MB है। अभी इसको कंपेयर करें i7 से, तो क्यों i7 से ये बेटर है या फिर i7 का कौन सा वर्जन के साथ इसको कंपेयर कर सकते हैं? जी, i7 के 9700 के है, उसके साथ हम इसे कंपेयर कर सकते हैं जी। जो 9700 के है वो उसका भाई 8 कोर है, 8 थ्रेड है, और उसकी जो कैश मेमोरी है वो कम है। इसकी कैश मेमोरी 36 MB है और उसकी बेस फ्रीक्वेंसी 3.6 है, लेकिन टर्बो फ्रीक्वेंसी 4.2 है, इसकी टर्बो फ्रीक्वेंसी 4.4 है। तो उससे कॉन्फ़िगरेशन में थोड़ा ज़्यादा है, इससे कॉन्फ़िगरेशन में ज़्यादा है। अगर देखें प्राइसिंग के बाद देखिए 9700 के उससे इसकी प्राइस कम है। अब और इसके साथ जो LED वाला फैन मिल जाता है वो भी हम, लेकिन ये जो सिस्टम हम हाई कॉन्फ़िगरेशन वाली, इसमें लिक्विड कूलर डाल रहे हैं, कूलर मास्टर का। फाइनली आज लिक्विड कूलिंग भी देखने को मिलेगी। जी, लिक्विड कूलिंग देखने को मिलेगी। एक मैं पूछा था कि प्राइसिंग में कितना डिफरेंस है जो इंटेल का प्रोसेसर आपने जो बोला उसके साथ? जी, 9700 के हम डालते हैं प्रोसेसर, तो उससे 2-3 हज़ार ये कम प्राइस है इसकी। और दूसरा बेनिफिट ये है कि इसमें जो कूलिंग फैन है वो साथ में आता है, लेकिन 9700 के में फैन नहीं आता। फैन हमें लिक्विड कूलिंग या अदर फैन डालना ही पड़ता है, इसलिए वो जो फैन की हम कॉस्टिंग गने
तो 4,000 से 5,000 तक बढ़ जाती है और टोटल कॉस्टिंग 5-6 हज़ार बढ़ जाती है। ये ऑप्शनल है ये इसके लिए जो इंटेल के प्रोसेसर है उसमें तो ये फिर रिक्वायर है, मतलब एक्स्ट्रा खर्चा फिर करना पड़ेगा। इसमें एलईडी वाला फैन है जी, ये RGB एलईडी वाला फैन मिल सकता है इसमें। फैन भी काफी हेवी है जी। ये जो फैन है इसमें हीट सिंक आती है। ओके। इसमें जो हीटिंग पेस्ट लगी हुई रहती है और ये कॉपर की हीट सिंक है और ये बड़ा वाला 100 mm का फैन है जो कूलिंग में काफ़ी हेल्प करता है। लेकिन यहाँ पे हम लिक्विड कूलर डालने हैं। अब गौरव जी ये मदरबोर्ड हम खोल के देख के ये जो गीगाबाइट का राइजन के लिए नया वाला मदरबोर्ड है X570 चिपसेट वाला और ये मदरबोर्ड X570 गेमिंग X वाला है। हमारा राइजन 7 है 350X, उसका परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलता है। मतलब ये मदरबोर्ड में मेन चीज़ क्या है कि आपने इसको सिलेक्ट किया ये वाला मदरबोर्ड? AMD का नया चिपसेट है X570 और वो जो राइजन की 3000 सीरीज को सपोर्ट करता है। उसमें सबसे बढ़िया बात है उसमें PCI Express 4.0 जनरेशन मिल जाता है, डबल टाइम फास्टर है। जी। और इसके साथ इसका जो RGB 2.0 का हेडर मिल जाता है जो गेमिंग का पूरा फीचर्स है। ये PCI 4.0 है जो आपकी NVMe 4.0 की जो SSD है उसको सपोर्ट करता है और जो नया वाला जो ग्राफिक कार्ड है जो 4.0 को सपोर्ट कर रहा है जिसकी बैंडविड्थ उससे दुगनी है इसे सपोर्ट करता है। इसमें 4 USB है जी, 6 USB मिल सकता है और ये जो आप 3 ये 3.0 ये आपको वाइट वाला जो हाँ वो है वो बायस के लिए स्पेशल USB है। ओके। जो आप मदरबोर्ड का बायस डाउनलोड करके जो पेन ड्राइव इसमें लगाते हैं वो ऑटोमेटिकली अपडेट कर लेता है बायस मदरबोर्ड, इसलिए इसने स्पेशल फीचर दिया हुआ है। और यहाँ पे जो फीचर्स दिया गया है बायस अपडेट का 1 क्लिक फीचर्स है और ऑटोमेटिक फीचर है। आप जो पेन ड्राइव में बायस डाउनलोड करके इसमें डालेंगे बायस अपडेट हो जाएगा। और ये जो स्ट्रिप है ये मदरबोर्ड के साथ दे देगी बैक पैनल और इसका जो पावर फेज डिजाइन है वो भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बढ़िया दिया है। यहाँ पे SSD लगती है NVMe, इसके लिए हीट सिंक दे दीजिए। और ये हमारा मेन चिपसेट है वो इसके अंदर है जी X570 और ये चिपसेट के ऊपर वो ठंडा रहने के लिए इसके फैन की प्रोविजन दे दी है। ठीक है। इसमें 2 ग्राफिक कार्ड लग सकते हैं, 2 PCI Express लग सकते हैं। बढ़िया वाला बात है कि ये जो PCI जनरेशन 4 है इसमें कोई भी जो हाई एंड ग्राफिक कार्ड लगता है और उसकी आप पूरा बेनिफिट ले सकते हैं। रैम का 4 स्लॉट है जी और 128 GB रैम आप डाल सकते हैं। इसमें हेडर दिया है USB 3.0 का 2 हेडर दिया है। अगर कोई भी जो हाई एंड कैबिनेट है और उसके फ्रंट में 4 USB 3.0 है तो इसमें लग सकते हैं। ओके। 4 USB 2.0 का पोर्ट दिया हुआ है। ठीक है। 6 हार्ड डिस्क लगा सकते हैं SATA रेगुलर हार्ड डिस्क आपकी। हम इसमें लगाने वाले हैं ये है। अब इसमें हम इसका जो फैन है नहीं लगेगा, लिक्विड कूलर लगाने वाला। लिक्विड कूलर है वो जो हमारे कैबिनेट में लगने के बाद हम लगा सकते हैं। ठीक है। अब इसमें हम SSD लगा देंगे। कौन सी ब्रांड की है ये SSD? ये जो XPG है एडेटा की PCI जनरेशन 4 की है। ये तो मेरे वाले हार्ड डिस्क से भी छोटी है एकदम जी, मतलब 512 GB की है ना? हाँ 512 GB की जी जी। और हम इसे लगाएंगे ये पोर्ट में। ओके, तो यहाँ पर SSD लग जाएगी। तो ये जो है लिक्विड कूलिंग जी, ये बजट वाला है या इससे हाई एंड भी ले सकते हैं? जी, ये लिक्विड कूलिंग है, ये बजट वाला लिक्विड कूलिंग है। कूलर मास्टर का 120 mm का इसमें फैन आता है और सिंगल फैन वाला लिक्विड कूलिंग है जो इससे काम चल सकता है। इससे जो ज़्यादा है बजट वाला इसमें RGB कूलर आता है जिसमें आपको RGB लाइटिंग मिल सकती है। और जो दूसरा है वो 240 mm का कूलर मिल सकता है, उसमें आपको 2 फैन वाला लिक्विड कूलर मिल सकता है। जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेमर्स है जो ओवरक्लॉक करना चाहते हैं उसे ये 240 वाला चाहिए। ठीक है।
लेकिन ये जो हमारा जो वीडियो एडिटिंग का पीसी है और जो एनिमेशन का पीसी है उसके लिए सिर्फ इनफ है। और ये करीबन कितने में बजट में आता है? 4500 से 5000 तक का मिल सकता है जी। इसका मेन काम क्या है ये रेडिएटर का? ये जो इसमें जो कूलेंट भरा हुआ होता है वो इससे जो इसके जो हीट सिंक में से जो गर्म होकर कूलिंग आता है वो इसमें ठंडा हो जाता है। मतलब कि इसके अंदर लिक्विड होता है जी। इसमें ये जो गाड़ी के रेडिएटर है वैसा ही हो सकता है। रेडिएटर इसको बोलते हैं जी, रेडिएटर वैसा। और इसमें क्या होता है? इसमें पंप होता है जी जी। और जो ये जो प्रोसेसर के कांटेक्ट में रहता है इसमें जो हीट जनरेशन आती है ये जो कूलिंग है इसमें पास होकर यहाँ पे ठंडा हो जाता है। और इसके अंदर जो है लिक्विड आगे पीछे होगा ना जी, यहाँ से जी 1650 सुपर जी। और जी फोर्स का जी, गीगाबाइट का एनवीडिया जी फोर्स जी। आप गीगाबाइट का ग्राफिक कार्ड डाल रहे हो और गीगाबाइट का आपने मदरबोर्ड लिया है, ठीक है। तो सारी चीज़ें गीगाबाइट का अगर ले रहे हैं तो उसी का लेना ज़रूरी है क्या? जी, उसका लेना ज़रूरी नहीं है, लेकिन एक ही ब्रांड का आप लेंगे तो उसका जो आर्किटेक्चर है उसकी जो पीसीबी मैचिंग का और आपको परफॉर्मेंस लेवल में थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट मिल सकता है। ओके जी, आप कोई भी ब्रांड का डाल सकते हैं, लेकिन अगर गीगाबाइट के बोर्ड में गीगाबाइट का ही ग्राफिक कार्ड डालेंगे तो आपको जो परफॉर्मेंस लेवल है वो कुछ बढ़िया मिल सकता है। ये DDR6 वाला ग्राफिक कार्ड है जो हमने अगले वीडियो में दिखाया था जी, ठीक है। वो जो 1650 सुपर है 4 GB का है, DDR6 है उसमें और 1280 क्यूडा कोर मिल सकते हैं इसमें जी। ये हमारे एनिमेशन और एडिटिंग के लिए बढ़िया ग्राफिक है जी, बिल्कुल। और एफोर्डिंग भी है। पूरा टेस्ट करके देखा है इसका, जो मेरे वीडियो एडिटिंग के हेवी प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको रेंडर करके देखा, प्लस में जो 3D के हेवी प्रोजेक्ट है उसको भी रेंडर किया। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है इसका। और इस पर परफॉर्मेंस के लिए एक वीडियो और डालने वाला हूँ लोगों को और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ग्राफिक कार्ड के बारे में। ये गीगाबाइट का 700 वोट का पावर सप्लाई है जो 80+ ब्रॉन्ज मिल जाता है। ये क्या होता है? ये जो हम कोई भी चीज़ लेते तो हम ISI वाली चीज़ खरीदते हैं, ठीक है। वो जो वो उसका स्टैंडर्ड होता है, इसलिए ये जो हमारा कंप्यूटर के लिए जो SMPS बना हुआ है इसमें उसकी जो पावर एक्यूरेसी है उसका स्टैंडर्ड मिलता है। 80+ गोल्ड है, 80+ प्लेटिनम है, 80+ ब्रॉन्ज है। उसके हिसाब से 80 का मतलब है 80% उसकी एक्यूरेसी मिलती है जी, ठीक है। जो कोई भी रेगुलर पावर सप्लाई है इसके बजाय जो 80+ वाला पावर सप्लाई है वो जो आपका पावर कॉन्स्टेंट दे सकते हैं और जो पीसी का सारा परफॉर्मेंस है उसका आधार पावर सप्लाई में ही रहता है। अच्छा वाला मदरबोर्ड डालो, ठीक है, और उसमें पावर सप्लाई जो प्रॉपर नहीं डाला तो आपको परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। ये मॉड्यूलर पावर सप्लाई है, इसमें आप जो चाहिए वही पावर कोड लगाना है जिससे आपके जो पीसी में स्पेस में कोई प्रॉब्लम नहीं पड़ता। अगर जो रेगुलर पावर सप्लाई होता है इसमें ये जो मॉड्यूलर नहीं होता तो उसमें सारे केबल्स उसमें पड़े रहते हैं। जो नॉन यूज केबल है उसको आप आपके बॉक्स में रख सकते हैं। तो ये कौन सी कैबिनेट है? ये कूलर मास्टर की मास्टर बॉक्स MB511 है जो RGB फैन इसमें आता है जी। इनबिल्ट ही इसमें RGB फैन है जी। इसमें 3 RGB फैन है 120 mm का और लुक में भी काफ़ी अच्छी है। इसमें यहाँ पे ग्लास आता है तो फुल ये फुली टफन ग्लास है। और आगे पे आप देख सकते हैं जो 3 फैन आते हैं और इसमें 2 फैन यहाँ पे लगा सकते हैं टॉप में भी और एक फैन यहाँ पे बैक में प्री इंस्टॉल है जी। टोटल 4 फैन हमको प्रोवाइड किया गया है। कैबिनेट का इनबिल्ट आता है जी, इनबिल्ट ही आता है। इसमें मिनी ATX, माइक्रो ATX और फुल ATX तीनों टाइप के मदरबोर्ड आप लगा सकते हैं। और यहाँ पे SSD का स्लॉट दिया हुआ है, यहाँ पे SSD लगा सकते हैं एक्स्ट्रा वाले जी। यहाँ पे PSU लगता है जो SMPS इस बॉक्स में लगता है। उसका मतलब अलग से स्पेस बनाया जी, अलग से स्पेस बनाया है। उसका क्या रीजन? डस्ट वगैरह जाती है और यहाँ से ये डस्ट के नहीं जा सकती। और ये दूसरा ये है कि इसका लुक्स बढ़िया रहता है और केबल मैनेजमेंट ठीक रहता है, ठीक है। आपको यहाँ पे 2 3.0 वाला USB पोर्ट मिल जाता है। ये पावर बटन है ऑडियो और माइक्रोफोन का और ये रिसेट का बटन है। RGB लाइट का कंट्रोल दिया हुआ, इसमें आप RGB लाइट का कंट्रोल
कर सकते हैं। जी आपको कांस्टेंट लाइट चाहिए या ब्लिंकिंग वाली लाइट चाहिए, जो मदरबोर्ड में फैसिलिटी है वो इसमें हो सकती है। ठीक है, अपना असेंबलिंग शुरू करते हैं। इसे थर्मल पेस्ट बोलते हैं। ये जो सीपीयू के कूलर लगाते हैं तब इसको लगाना पड़ता है। अगर ये नहीं लगाई तो सीपीयू के जो हीट है वो स्प्रेडिंग नहीं होगा, और ये जो हीट सिंक टच में रह के हीट को स्प्रेड कर देंगे। अब इसे लगा देते हैं। ठीक है, अब हम इसमें लिक्विड कूलिंग के जो ब्लॉक होता है, जो लिक्विड ब्लॉक, उसके ऊपर एक ये सील होता है, पहले ये निकालना पड़ता है। ठीक है, अगर ये नहीं निकालेंगे तो आपको ये आपका प्रोसेसर है ये हीट सिंक से टच नहीं होगा। ठीक है, ये है हमारा लिक्विड ब्लॉक। अब इसमें लिक्विड कूलिंग फैन लग गया है, और रेडिएटर इसका जो फैन है एग्जॉस्ट फैन वो भी लग गया है। ये ब्लॉक लग गया है कूलर मास्टर का। ये 16 GB का मॉड्यूल है, इसमें 32 GB रैम डालने वाला है। ये 3000 मेगाहर्ट्ज की 16 GB की कोर्सर की रैम है। तो दोस्तों फाइनली जो है ये पीसी रेडी हो चुका है, और इसमें सारी चीज़ें जो हमने पहले दिखाई थी वो हमने यहाँ पर बिल्ड कर दी है राजू भाई ने। और राजू भाई जो इस तरह की काफ़ी कॉन्फ़िगरेशंस बनाते हैं आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो जो लोग भी अपना पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो तो यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन में राजू भाई का आपको नंबर दिया है, आप ज़रूर उनसे अपने पीसी कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो। इसका बजट 1 लाख का है, तो 1 लाख के बजट में ये बेस्ट पीसी हो सकता है। पीसी बिल्ड करवाने के लिए आप जो है कांटेक्ट कर सकते हो। प्लस में जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियोस आपको इस तरह के मिलते रहेंगे। तो ये जो भी कुछ रिक्वायरमेंट है कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हम उसके ऊपर वीडियोस बनाएंगे। जितना भी पॉसिबल हो पाएगा उतना इन्फॉर्मेशन आपके साथ उसमें बेस्ट परफॉर्मेंस वाला है, हम सजेशन देकर बनाएंगे। ठीक है जी, तो आपके बजट में और आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगा, तो आप जो है कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों अगर ये वीडियो को अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और इसी तरह हमारे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं, बाय बाय। राजू भाई आपका भी थैंक यू। थैंक यू गौरव भाई।